से कुछ भी खिलाती थी, सेरेलैक वगैरह कुछ भी दिया तो इसको प्रॉब्लम आने लगी, डाइजेशन इसका ठीक नहीं रहने लगा, तो इसे लूज मोशन आने लगे। तो मैंने इसके लिए ये दवाई ली, ठीक है। ये मेडिसिन है न्यू पावर जेल। आप इसे भी 1 या 2 टाइम पानी में ऐड करके दे सकते हो, 2 and 1 ड्रॉप, ओके। सो फाइनली आपका पैरा ठीक हो जाएगा, जैसे मेरे वाले ठीक हो गए हैं। अब ये फाइन हैं, अच्छी हैं, बहुत शरारती हो गए हैं।